छींक रोकना हो सकता है खतरनाक, जानते हैं क्यों? जब हम छींक रोकते हैं तो वो प्रेशर हमारे नाक या गले की कोशिकाओं पर दबाव डालकर उन्हें नुकसान पहुंचा सकता है। कई बार इसका असर दिमाग पर भी हो जाता है। कई बार ऐसा होता है कि सार्वजनिक रूप से छींकना हमें सही नहीं लगता है और हमारे छींकने से आसपास के लोग भी असहज हो जाते हैं। यही वजह है कि हम एक्सक्यूज मी कहकर छींकते हैं। पर क्या आपने कभी इस बात पर गौर किया है कि जब आप एक्सक्यूज मी कहते हैं तो सामने वाला क्या कहता है? आपके ऐसा कहने के बाद सामने वाला आपको गॉड ब्लेस यू कहता है। पर क्यों? दरअसल छींक जिंदगी और मौत से जुड़ी बात भी हो सकती है। ऐसे में आपका ये जानना बहुत जरूरी है कि अगर आप छींक रोकते हैं तो उसके क्या क्या नुकसान हो सकते हैं। छींक आने के दौरान हमारे नासा छिद्रों से तेज रफ्तार में हवा बाहर आती है। अगर आप छींक रोकते हैं तो ये सारा दबाव दूसरे अंगों की ओर मुड़ जाता है। इससे सबसे अधिक नुकसान कान को हो सकता है। हो सकता है कि ऐसा करने से आपके ईयर ड्रम्स फट जाएं और आपके सुनने की क्षमता चली जाए। छींक रोकने से स्वास्थ्य पर भी बुरा असर पड़ता है। छींकने के साथ हमारे शरीर में मौजूद खतरनाक बैक्टीरिया बाहर निकल जाते हैं। पर अगर आप छींक रोकते हैं तो ये शरीर में ही बने रहते हैं। कई बार ऐसा होता है कि छींक रोकने की वजह से आंखों की रक्त वाहिकाएं प्रभावित हो जाती हैं। इसके अलावा गर्दन में भी मोच आ सकती है। कुछ दुर्लभ मामलों में दिल का दौरा आने की भी आशंका रहती ही है। अगर प्रभाव ज्यादा हो तो दिमाग की नसों पर भी इसका बुरा प्रभाव पड़ता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को खत्म इस शायरी पर करते हैं। निगाहों में मंजिल थी, गिरे और गिरकर संभलते रहे। हवाओं ने बहुत कोशिश की, मगर चिराग आंधियों में भी जलते रहे। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।